अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप तमाम का एमकेटीवी चैनल में खैर मक़दम है। नाज़रीन, एक बड़ा ही अफ़सोसनाक वाक़या हुसैन अलम पुलिस हदूद में पेश आया, जहां 30 साला नौजवान जो कि 2018 बैच का कांस्टेबल था, जिसकी शिनाख्त भूपति श्रीकांत के नाम से की गई है, वो अपनी ही गन से मिस फायर करता है और उसको ज़ख्मी हालत में दवाखाना उस्मानिया मुंतकिल किया जाता है, जहां वो ज़ख्मों से जावर नहीं होता और उसका इंतकाल हो जाता है। जैसे ही इसकी इत्तला साउथ जोन डीसीपी साई चैतन्या को मिलती है, वो मौके पर पहुंचते हैं और अपनी तफ्तीश का आगाज़ करते हैं। लाश को बगल से पोस्टमार्टम दवाखाना उस्मानिया मुंतकिल किया गया, जहां पोस्टमार्टम के बाद उनके विरसा जो नलगुंडे के रहने वाले हैं, माँ बाप, उनके हवाले कर दिया जाएगा। नाजरीन, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद इलियास की ये रिपोर्ट ब्यूरो चीफ अब्दुल रऊफ के साथ एमकेटीवी चैनल के लिए। 3 बजे कृष्णा बोल के सेंट्री पीस ही था अपना कबूतर का ना आउटपोस्ट पे। उन्होंने एक साउंड सुना, वो जाके देखे तो भूपति श्रीकांत बोल के एज 30 ईयर्स है। हेड कांस्टेबल है 1769, गार्ड इंचार्ज है। जो है रूम में कार्बन मिसफायर हुआ तो वो अपना सर से निकल गया एक बुलेट। तो उस पर 100 डायल करा, पीएस को कॉल करे तो पीएस पेट्रोल कार में हम लोग शिफ्ट करने के बाद उस्मानिया में ट्रीटमेंट होते हुए आज सुबह जो है 6:45 को डेथ हो गया। जो है अनमैरिड है और इनके नेटिव जो है नलगोंडा है, गरुड़पल्ली। उनके पेरेंट्स को ये पोस्टमार्टम होने के बाद डेड बॉडी हैंड ओवर कर रहे हैं। 8 साल सर्विस हो गया, जिम्मेदार है। अभी उनका शादी नहीं हुआ, एक्चुअली फिक्स हुआ बोल के सुने आया। वो डिटेल इंक्वायरी के बाद हम लोग डिटेल्स देंगे।